नमस्कार दोस्तों, स्वदेशी चिकित्सा में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं कि यदि शरीर में कैल्शियम की कमी जो हो जाए तो उसको घर पर घरेलू प्रयोग के द्वारा ही हम उसको कैसे दूर कर सकते हैं। देखिए, कैल्शियम की कमी होने पर यदि मान लो किसी के शरीर में जोड़ों में या फिर घुटनों में ऐसे हड्डियों के घुसने की कट के जो आवाज़ें आती हैं, या फिर मान लो जैसे नाखून सफ़ेद हो गए हों या फिर चेहरा जैसे सफ़ेद सफ़ेद सा दिखने लगा हो, ठीक है, तो उसको हम एक घरेलू प्रयोग के द्वारा ही कैसे हम उसको दूर कर सकते हैं, उसका एक बहुत ही छोटा सा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि आप घर पर ही कर सकते हैं। तो देखिए, आपको करना क्या है, आपको 1 चम्मच सफ़ेद तिल लेना है, 1 छुआरा लेना है जिसका बीज आपको निकाल देना है, और आपको 10 नग मखाने के लेने हैं, ठीक है। 1 चम्मच सफ़ेद तिल, 1 छुआरा और 10 नग मखाने के, उसको 1 कप पानी में कांच के गिलास में आपको भिगो देना है। उस छुआरे का बीज निकाल करके आपको भिगो देना है। रात भर उसको भिगो रहने दे। सुबह उसको उसी कप पानी है उसमें आप उसको अच्छे से पीस लें, ठीक है, अच्छे से पीस लें और आप उसका सेवन करें, ठीक है। 1 महीने तक आप इसका सेवन करें, फिर आपको क्या रिजल्ट मिलता है वो आप रिजल्ट देखें, ठीक है। तो इससे आपको कैसी भी कमज़ोरी हो, कैल्शियम की कमज़ोरी हो, वो आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। चलिए, एक और उपाय हम इसका देख लेते हैं जो कि बहुत ही आसान है, ठीक है। वो है जो कि हम पान बनाकर लाते हैं, जो कि पान खाते हैं, जो उसमें मिलाया जाता है चूना, ठीक है। तो वो चूना जो पान बनाते हैं उनके पास से आप लेकर आ सकते हैं। 2 रुपये या 5 रुपये की एक छोटी सी पुड़िया देगा, जो भीगा हुआ चूना आता है, उस चूने का आपको सेवन करना है। चूने का सेवन आपको किस तरह से करना है, आपको किसी भी चीज़ में सेवन कर सकते हैं, दूध में आपको सेवन नहीं करना है। दूध के अलावा आप किसी भी चीज़ के साथ उसका सेवन कर लीजिए, जैसे छाछ में मिलाकर कर लीजिए, सब्जी में मिलाकर कर लीजिए, या फिर पानी में मिलाकर कर लीजिए। करना कितना है, सिर्फ आपको गेहूं के दाने के बराबर ही चूना मिलाना है। 1 दिन में सिर्फ आप गेहूं के दाने के बराबर ही चूना आपको मिलाना है, ठीक है। तो इससे भी आपको कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी। इसमें एक सावधानी आपको रखनी है कि जिन लोगों को पथरी की शिकायत रहती है वो चूने का इस्तेमाल आप न करें, क्योंकि उससे पथरी की शिकायत बढ़ सकती है, ठीक है। तो ये एक छोटा सा उपाय है। इस उपाय को करके आप बिना डॉक्टर के मदद से घर पर ही आप अपने आप को इन समस्याओं से राहत दिला सकते हैं, आज़ाद हो सकते हैं। तो दोस्तों, यह नुस्खा आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपका कोई भी सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो, तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक बने रहेगा हमारे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।